आइए हम इस ट्रे को लगाना सीखते हैं। हमारा भाई जो प्लम्बर का काम करता है, ये ट्रे को लगा रहे हैं जो साबुन रखने वाली है, और इसमें 4 शेग होते हैं और उसके ऊपर लकीर खींचकर हम इस ट्रे को लगाते हैं। और आप इसको देखकर सीख सकते हैं और आप आसानी से अपने घर में ऐसे छोटे मोटे काम कर सकते हैं। ये निशानी लगा रही है पेज के साथ, और उसके बाद ड्रिल से इसको शेक कर कर गट्टी लगाकर फिर हम इसको पेज का साथ नट को कस देंगे ताकि हिल जिल ना सके। बहुत आसान काम है, छोटा सा काम है, आप अपने घर से खुद भी कर सकते हैं।